नमस्कार दोस्तों मेरा नाम आशीष और स्वागत है आपका एक और वीडियो के साथ में। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे डाउनलोड कर सकते हो। जी आप 2 मिनट में अपने नाम की रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हो। कैसे रिंगटोन आपने सुना होगा, किसी के फ़ोन में जब कॉल आती है तो उनका फ़ोन उनका नाम लेकर उन्हें बुलाता है, जैसे कि आशीष जी आपकी कॉल आ रही है, कृपया फ़ोन उठा लीजिए। या आपका फ्रेंड आपको कॉल कर रहा है, या मोहित जी आपके फ़ोन बज रहा है, प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए। तो ऐसे रिंगटोन आप भी डाउनलोड कर सकते हो बस 2 मिनट में। करना कुछ नहीं है, चलिए शुरुआत करता हूँ। तो आपको सबसे पहले अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मैं यूसी ब्राउज़र ओपन कर रहा हूँ, आप कोई भी ब्राउज़र ओपन कर सकते हो। सबसे पहले आपको इसमें गूगल ओपन करिए। तो चलिए मैं गूगल ओपन कर रहा हूँ। आपको बस सिंपली यही स्टेप करने हैं जो मैं आपको बताने वाला हूँ, और सिंपली आप डाउन। तो चलिए दोस्तों मैंने गूगल ओपन कर लिया। अब एग्जाम्पल के लिए आपको यहाँ अपना नाम लिख देना है, जो भी आपका नाम है। चलिए मैं लिख रहा हूँ आशीष। अब आपको बिना स्पेस दिए यहाँ लिख देना FDMR.in। ठीक दोस्तों, ये आपको लिख देना अपना नाम और बिना स्पेस दिए FDMR.in, इसी को आपको सर्च कर देना है। तो देखिए आपके सामने आ चुकी है आशीष आपके चाहने वाले का फ़ोन है FDMR.in। चलिए आपको ऐसी बहुत सारे रिंगटोन मिल जाएंगी, डाउनलोड ऑल आशीष नेम रिंगटोन। तो आपको करना कुछ नहीं है, अपने नाम की अच्छी सी रिंगटोन ढूंढनी है और उसी पे क्लिक कर देना है। चलिए मैंने पहले पे क्लिक कर दिया। अब मैं इसे आपको डाउनलोड करना सिखा दूंगा। तो इस तरह से देख लीजिए, आपको नीचे चले जाना है। जो भी आपके नाम की रिंगटोन है, आशीष जी आपके चाहने वालों का फ़ोन है, तो इस तरह से आप रिंगटोन को डाउनलोड कर सकते हो। कैसे करोगे, नीचे आते चले जाना आपको। ये देखा, ये रहा डाउनलोड, आपको इसी बटन पर क्लिक कर देना है। अब ये देख लीजिए डाउनलोड। तो सबसे पहले मैं इसे आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। देख लीजिए प्ले ऑनलाइन। आशीष आपके चाहने वालों का फोन है। आशीष आपके चाहने वालों का फोन। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने रिंगटोन को डाउनलोड कर सकते हो। चलिए मैं डाउनलोड करता हूँ। इस तरह से डाउनलोड पर क्लिक करोगे और आ गया। तो यहाँ आपको डाउनलोड पे इसे क्लिक कर देना है। तो ये मेरे फाइल में डाउनलोड हो चुकी है। प्ले भी मैं इसे कर सकता हूँ। चलिए प्ले करके आपको दिखा देता हूँ डाउनलोड होने के बाद भी। तो ये प्ले हो चुकी है, मैं इसे प्ले कर रहा हूँ। आशीष आपके चाहने वालों का फोन है। दोस्तों इस तरीका से अब आप इसे अपने रिंगटोन पर लगा लीजिए। इस तरीका से आप इसे अपने रिंगटोन पर लगा सकते हैं। आप किसी अपने चाहने वाले के भी लगा सकते हैं कि किसी और का फ़ोन आए तो ये रिंगटोन बजे, या सबकी पर भी लगा सकते हैं। तो आपको वीडियो अच्छी लाइक करें, और ऐसी वीडियो और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आता रहूँगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।